तो राम राम संगवारी हमारा स्वागत है एक वर्मा डेयरी फार्म के फर्स्ट न्यू ब्लॉग में। तो आज मैं देने वाला हूँ हमारे वर्मा डेयरी फार्म के टूल ला। हमारे वर्मा डेयरी फार्म में कितना दाना चुनी है, कितना चारा खेत है और कितना गाय है, तो मैं आप सब लोग बताने वाला हूँ एक ब्लॉग में। तो अभी हम हमारे साथ एक ब्लॉग में बने रहो और वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। बाय बाय। हम लोग अभी पहुँच चुके हैं वर्मा डेयरी फार्म में। तो अभी हम दिखाते हैं अपने गाय लोगों को। देख सकते हो सब हमारे इधर हमारे 4 बछड़े बंधाए हुए हैं। तो एक देख सकते हो ये ब्लैक कलर में है और एक ब्लैक एंड वाइट में है और ये ब्लैक वाइट है, ये भी ब्लैक वाइट है। तो ये सभी के हेल्थ अभी बहुत अच्छी है, चल रही है। अभी ये बछड़े लोग अभी बहुत बड़ी हो चुकी है। तो अभी हम दिखाते हैं अगले गाय लोगों को। इधर गाय लोगों का पानी है, देख सकते हो, उधर भी है और इधर भी है, देख सकते हो। और देख सकते हो इधर हमारे गाय लोग हैं जो कि बहुत बड़े हो चुके हैं, देख सकते हो। तो देख सकते हो आप। तो इधर हमारा दाना चुनी रखा है गाइस। तो अभी मिलते हैं हम लोग बाद में।